हेलो दोस्तों। अरे ये क्या, बिट्टू सिट्टू बैठे हैं और बिट्टू की मम्मी। बिट्टू आज घूमने के लिए जाने के लिए सोच रहे हैं बाहर। अरे बिट्टू मम्मी से बात करो। हाँ मैं बात करता हूँ मम्मी से, बाहर जाने की इजाज़त लेनी पड़ेगी मम्मी से। ठीक है तुम बाहर चले जाओ, मगर ध्यान रखना बाहर जानवर घूम रहे हैं, होशियार रहना। ठीक है मम्मी, हम ध्यान रखेंगे। चलो गाड़ी लेकर आते हैं अब। बिट्टू और सिट्टू को गाड़ी में बैठालते हैं। चलो, ये बैठा बिट्टू गाड़ी के अंदर। चलो चलो आगे करो गाड़ी को। और ये बैठेगा सिट्टू गाड़ी में। चलो अब सिट्टू को भी बैठा देते हैं गाड़ी के अंदर। ये देखो बिट्टू और सिट्टू गाड़ी में बैठ गए हैं और ये चल दी इनकी गाड़ी। चलो चलो गाड़ी लेकर चलते हैं। अरे ये क्या, ये तो भाई बैठे हैं, बड़े भाई। बेबी बैठा है, बेबी। चलो भाई तुम भी चलो घूमने के लिए। नहीं तुम जाओ, मेरा मन नहीं है आज। ठीक है हम चलते हैं। अरे दोस्तों कैसे हो? ये है मेरा दोस्त हाथी और ये है जिराफ। कैसे हो दोस्तों? हम ठीक हैं। तुम कहाँ जा रहे हो बिट्टू और सिट्टू? हम दोनों घूमने के लिए जा रहे हैं। ठीक है तुम घूमने जाओ। चलो गाड़ी को लेकर चलते हैं आगे। चलो चलो आगे चलते हैं। अरे ये क्या हो रहा है? गंदे जानवरों ने तो काऊ को पकड़ लिया है। ये क्या, हमें तो काऊ को बचाना होगा। हमें जो शेर से बात करनी होगी। अरे शेर तुम छोड़ दो, जाओ तुम चले जाओ यहाँ से, वरना तुम्हें भी खा जाऊंगा मैं। चले जाओ यहाँ से, भाग जाओ दोनों के दोनों। अरे लगता है हमें किसी की मदद लेनी होगी। ये शेर तो काऊ को खा जाएगा और ये चीता भी। ये दोनों गंदे जानवर काऊ को खा जाएंगे। हमें काऊ को बचाना होगा। चलो आगे चलते हैं, किसी की मदद लेते हैं। चले जाओ, भाग जाओ यहाँ से, वरना खा जाऊंगा तुम्हें भी। चलो चलो आगे चलते हैं, वरना ये हमें भी खा जाएगा। अरे ये क्या है? अरे हमें तो हल की मदद लेनी होगी। यहाँ हल खड़ा है। अरे हल, हमें तुम्हारी बंदूक चाहिए। उतर को, मैं बात करके आता हूँ हल्क से। नीचे उतर दे गाड़ी से। हल्क भैया हमें तुम्हारी मदद चाहिए। हमें तुम्हारी बंदूक लेनी है। गंदे जानवरों ने मेरी दोस्त काऊ को पकड़ लिया है। ठीक है तुम मेरी बंदूक ले जाओ और गंदे जानवरों को मार सकते हो तुम। ले जाओ तुम बंदूक। ठीक है हल्क भैया। चलो हल्क भैया ने कह दिया है, बंदूक ले जाओ और उन गंदे जानवरों को मार सकते हो तुम। चलो बंदूक उठाते हैं अब और इन गंदे जानवरों को मार देते हैं। काऊ को बचाना है हमें। ये उठा ली हमने बंदूक और ये अब गंदे जानवरों को मार देते हैं हम। तुमने मेरी दोस्त को पकड़ रखा है, छोड़ दो। ये लो, तुम्हें मार दिया हमने। और ये अब शेर की बारी है, मरने के लिए तैयार हो जाओ। ये लो, तुम्हें भी मार दी हमने गोली। ये लो हल्क भैया, थैंक यू। अरे काऊ तुम खड़ी हो जाओ, अब तुम्हें डरने की जरूरत नहीं है। हमने तुम्हें बचा लिया है। इन दोनों गंदे जानवरों को मार दिया हमने। काऊ तुम डरना नहीं अब तुम आराम से रहो। ठीक है बिट्टू सिट्टू, तुमने मेरी जान बचाई, थैंक यू। तुम बहुत अच्छे दोस्त हो, तुमने मेरी जान बचाई, वरना ये दोनों मुझे मार देते। ठीक है काऊ, हम चलते हैं अब, हमें जाना है आगे। चलो चलो आगे चलते हैं। अरे ये क्या, यहाँ पर तो बहुत सारी गाड़ियाँ हैं। ये देखो क्या क्या है यहाँ पर, ट्रैक्टर है, कार है, ऑटो भी है। अरे वाह बहुत प्यारी गाड़ी है। चलो यहाँ पर उतरते हैं, देखते हैं इन गाड़ियों को। कितनी प्यारी गाड़ियाँ हैं, वाह। चलो आगे रख देते हैं इसको। ये देखो ये क्या है, ये है ट्रैक्टर, येलो कलर का ट्रैक्टर। वाह कितना प्यारा ट्रैक्टर है ये तो। रुको भाई मैं अभी आता हूँ, मैं इधर देख कर आता हूँ। यहाँ पर क्या क्या है, कौन कौन से खिलौने हैं। अरे वाह, यहाँ पर तो एलिफेंट है। वाह कितना प्यारा एलिफेंट है, वाह बहुत प्यारा एलिफेंट है ये तो। चलो आगे चल कर देखता हूँ यहाँ क्या है। अरे ये तो हेलीकॉप्टर है, वाह
बहुत प्यारा हेलीकॉप्टर है। चलो मैं इसके ऊपर बैठ जाता हूँ और फिर इस हेलीकॉप्टर को चलाता हूँ। ये देखो मैं बैठ गया इसके ऊपर, हेलीकॉप्टर के ऊपर, और अब इसको चलाता हूँ। ये देखो, वाह कितना प्यारा हेलीकॉप्टर है। मजा आ गया हेलीकॉप्टर की सवारी करके। चलो वापस चलता हूँ भाई के पास। अरे तुम आ गए, कहाँ गए थे तुम? अरे कहीं नहीं, मैं यहीं गया था, हेलीकॉप्टर के मजे ले रहा था। अरे ये क्या है? ये तो गाड़ी है, छोटी सी पीले कलर की गाड़ी। वाह कितनी प्यारी गाड़ी है, बहुत बढ़िया। वाह ओके ओके ओके, चलो चलो। ओहो ये क्या है? वाह कितनी प्यारी गाड़ी है, स्पाइडरमैन वाली गाड़ी। वाह चलो इसको चलाते हैं, इधर चलाते हैं इसको। बिट्टू और सिट्टू यहाँ बैठो तुम। चलो इसको चलाते हैं, ये देखो। अरे वाह कितनी प्यारी गाड़ी है, ये तो बहुत प्यारी गाड़ी है। चलो इसको फिर से चलाते हैं। ये देखो ये गई आगे। अरे वाह बहुत प्यारी गाड़ी है, ये देखो। अरे ये क्या? ये देखो रेड कलर का स्पाइडरमैन है इधर तो। अरे वाह बहुत प्यारी गाड़ी है ये तो। ये देखो। अरे चलो इसको इसको चला, हाईवे पर चलाते हैं। वाह ये देखो कैसे चढ़ी है ये। ये तो बहुत प्यारी गाड़ी है, स्पाइडरमैन की गाड़ी। ये देखो ये गई नीचे उतर के। बाय दोस्तों, कल मिलते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो सब्सक्राइब करो।